हाँ जी, क्या नाम है आपका? मनोहर। मनोहर जी, कहाँ से आए हैं आप? उदयपुर राजस्थान से। अच्छा, कहाँ से पता चला हमारा? ये यूट्यूब पे। यूट्यूब से। जी। आपको कान में प्रॉब्लम है? जी। चलिए, हम कल भी आपको हमने एक सीटिंग दी थी, जी। उससे कुछ चेंज आया आपके कान में? जी 40% से अधिक आराम है। 40% आराम है। जी। आपको बचपन से ही कान में आवाज़ें आती थी, कम सुनाई देता है ना? जी। और इचिंग भी होती है। इचिंग भी होती चलिए अभी सीटिंग देते हैं, फिर देखते हैं क्या चेंज आता है। आपने इसको दिखाया नहीं डॉक्टर्स को? है। डॉक्टर्स को एक बार दिखा था, लेकिन उससे तो इचिंग भी बंद नहीं होती। अच्छा अच्छा, कोई फायदा नहीं हुआ? कोई फायदा नहीं। जो क्रीम दी थी वो लगाई थी 10-15 दिन के लिए। अच्छा अच्छा। कल हमने आपको कितनी देर तक टाइम ट्रीटमेंट दिया? कितना टाइम लगा? 5 मिनट? 5 मिनट। 5 मिनट में आपको 30-40% आराम आया रात से, है ना? जी। चलिए, परमात्मा की दया रही तो आपको यहाँ से ठीक करके ही भेजेंगे। रात रात में जो आपको आराम मिला, उसके मन में आपके प्रेरणा आई कि इस एक्यूप्रेशर को सीखूं, है ना? जी। अब आप इसको सीखना भी चाहते हैं? जी बिल्कुल सीखना चाहता हूँ। ठीक है, आपको सिखा के भेजेंगे। वहाँ भी आप लोगों का भला करें। जी। काफ़ी लोग हैं जो कान के रोगों से परेशान हैं, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो मेडिसिन में ठीक नहीं हो पाती। तो आप अपने परिवार को भी ठीक रखें और दूसरों का भी भला करें। एक्यूप्रेशर के द्वारा बहुत अच्छी थेरेपी है। आपने तो ये सोच लिया होगा अब ठीक नहीं होगा ये कान, है ना? जी। ऐसे ही चलता रहेगा, है? लास्ट बचपन से प्रॉब्लम चल रही है ये। ये इसमें है पेन। ये पीछे। अभी चेक करिए क्या चेंज आया आपको थेरेपी के बाद। अभी कुछ खुला खुला सा लग रहा था। आवाज कैसी आ रही है अभी इस टाइम? देखिए, ध्यान से सुनिए। आवाज क्लियर है, थोड़ी पहले से क्लियर है। अच्छा, सुनने में आवाज क्लियर हुई है। जी। और जो आवाजें आपको रेगुलर आती थी उसमें क्या चेंज है? देखिए, रेगुलर जो आवाज आती थी अभी अभी कम है, अभी पहले से कम है। कितना % कम कहेंगे आप? जो अभी थेरेपी देने से जो आ रही थी उससे भी 20-25% कम है।
अच्छा, जो आपको रात हमने आपको थेरेपी दी थी कल, उससे 30% आप आराम बता रहे थे, अभी और ज़्यादा आराम लग रहा है आपको? जी, अभी उससे भी 25% कम। अच्छा, ये 50% बोल सकते हैं कि अभी आप अच्छा महसूस कर रहे हैं। जी। चलिए ठीक है मनोहर जी, आगे देखते हैं फिर।